नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल योग आयुर्वेद में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास है, तो आज बने रहिए आप हमारे वीडियो पर और यह वीडियो आप शुरू से आखिर तक जरूर देखिए। बदलते मौसम में अक्सर लोगों को खांसी और सर्दी हो जाता है। अक्सर सर्दियों में जब मौसम परिवर्तन होता है तो लोगों में यह बीमारियां देखने को मिल जाती हैं। दोस्तों अगर आप शुरुआत में ही कुछ सावधानी रखें और कुछ घरेलू उपाय को अपनाएं तो आप इन सर्दी और खांसी से बच सकते हैं। दोस्तों चलिए जानते हैं आखिर वो कौन से घरेलू उपचार हैं जिनको आप अपनाकर और वह सावधानी रखकर आप सर्दी और खांसी से निजात पा सकते हैं। आज हम आपको 10 ऐसे घरेलू नुस्खे के बारे में बताएंगे जो आपके बहुत ही काम आने वाला है और आप इस नुस्खे को अपनाकर अपनी खांसी से निजात पा सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले काली मिर्च का प्रयोग करके। दोस्तों काली मिर्च को खाना बेशक थोड़ा मुश्किल है, लेकिन खांसी से जल्द छुटकारा दिलाने में यह बहुत ही असरदार होता है। इसे पीसकर घी के साथ मिला लें और भून लें और रोजाना दिन में कम से कम 3 से 4 बार इसे लें। साथ ही दूध में मिलाकर भी इसे पिया जा सकता है। इससे आपकी खांसी को जल्द ही आराम मिल जाएगा। नंबर 2, प्याज के इस्तेमाल से। दोस्तों खाने में जितना हो सके आप प्याज का इस्तेमाल करें। साथ ही कच्चे प्याज को निचोड़कर इसका रस निकाल लें और इसमें शहद मिलाकर इसका सेवन करें। सूखी हो या कफ वाली खांसी हो, हर प्रकार की खांसी इससे दूर हो जाएगी। नंबर 3, गर्म दूध का सेवन करने से। दोस्तों रात को सोने से पहले या सुबह नाश्ते के बाद गर्म दूध का सेवन करें। बलगम वाली खांसी को दूर करने का क्विक फार्मूला है ये, लेकिन इसमें चीनी की मात्रा न मिलाएं। जल्द राहत पाने के लिए हल्दी और शहद का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं इसमें। नंबर 4, नमक वाला पानी। दोस्तों सूखी हो या कफ वाली खांसी, दोनों ही प्रकार की खांसी के इलाज में नमक मिला पानी का सेवन करना चाहिए। साथ ही इससे गरारा भी करना चाहिए। इसकी गर्माहट मिलने से गले में हो रही परेशानियां दूर हो जाती हैं। नंबर 5, नींबू के प्रयोग से। दोस्तों नींबू का रस सेहत से लेकर सुंदरता को बढ़ाने में बहुत ही फायदेमंद होता है। खांसी की समस्या से बहुत ज़्यादा परेशान है तो नींबू के रस में हल्का सा शहद मिलाकर दिन में कम से कम 3-4 बार पिएं। बहुत जल्द ही आपको इससे आराम मिलेगा। नंबर 6, तुलसी के प्रयोग से। दोस्तों तुलसी के पत्ते कई प्रकार की बीमारियों को दूर करने में काफी कारगर साबित होते हैं। खांसी के साथ ही सर्दी जुकाम की समस्या भी बनी हुई है तो लहसुन, अदरक, काली मिर्च, अजवाइन और तुलसी की पत्तियों को एक साथ उबालकर इसका काढ़ा बनाएं। बहुत ही असरदार इलाज है यह। यहाँ तक कि डॉक्टर भी इसे पीने की सलाह देते हैं। इसके अलावा दोस्तों लहसुन के प्रयोग से। लहसुन की कलियों को कच्चा चबाएं या इसे पानी में उबालकर काढ़े के रूप में इसका इस्तेमाल करें। दोनों ही तरीकों से यह फायदेमंद होता है। कड़वेपन को दूर करने के लिए इसमें स्वाद अनुसार शहद की मात्रा भी मिलाई जा सकती है। इसके अलावा आप हल्दी का भी प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों रोजाना दिन भर में 1 गिलास हल्दी वाला दूध जरूर पिएं। पानी में हल्दी, अजवाइन, काली मिर्च, दालचीनी और नमक एक साथ उबालें और हल्का गुनगुना होने पर इसे पिएं। हल्दी का एंटीबैक्टीरियल गुण बहुत जल्द आराम दिलाता है खांसी में। दोस्तों शहद का प्रयोग करके भी आप अपनी खांसी को दूर भगा सकते हैं। केवल शहद चाटने भर मात्र से ही आपकी खांसी दूर हो सकती है। रात को सोने से पहले 1 चम्मच आप शहद का सेवन करिए। इसकी जो एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं वो खांसी से जल्द राहत दिलाने में काफ़ी मदद करते हैं। इसके अलावा आप खांसी में अदरक का भी प्रयोग कर सकते हैं। अदरक के टुकड़े को शहद के साथ मिलाकर चबाएं। इसके अलावा अदरक का जूस निकालकर उसमें शहद की कुछ बूंदें मिलाकर पीना भी बहुत फायदेमंद रहेगा। इससे आपकी खांसी दूर हो जाएगी।
दोस्तों ये तो थे 10 ऐसे घरेलू उपचार जिनको आप अपनाकर अपनी खांसी को दूर भगा सकते हैं और बदलते मौसम में भी आप स्वस्थ रह सकते हैं। दोस्तों कैसा लगा आज का हमारा यह वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक ऐसी ही नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद दोस्तों।